मेरी तरफ देखो, ये कैप मैं अपने लिए खरीदा हूँ। मैं बहुत ज्यादा कूल दिख रहा हूँ, है ना? बता बता, जल्दी जल्दी बता। अरे जूजू, तुमने मुझे बिना बताए कैप कब खरीदा? तुमने तो मुझे कुछ भी नहीं बताया पहले। तुम तो मुझे कुछ भी बिना बताए नहीं खरीदते हो, तो फिर आज तुमने क्यों मुझे बिना बताए कैप खरीदे हो? अरे बुबू, ऐसा क्या हो गया? एक कैप ही तो है ना, मैं तो तुम्हें सब कुछ बताता हूँ, लेकिन ये कैप मुझे पसंद आ गया, इसलिए मैंने तुम्हें कॉल करके नहीं बताया, जल्दी जल्दी खरीद लिया। अगर किसी और ये कैप खरीद लेता तब तो अच्छा नहीं लगता मेरे को। दूदू के बच्चे, एक कॉल करने का टाइम नहीं है तेरे पास, एक कॉल करने से ही कैप खरीद लेगा दूसरे लोग। मुझे तू पकड़ पकड़ करके उल्टा सीधा समझ रहा है। मैं तुझे एक मारूंगी ना, तब तेरे पास टाइम निकल जाएगा सब कुछ करने का। बुबू की बच्ची एक स्मॉल स्मॉल टॉपिक को लेकर इतना ज्यादा तो बकबक कर रही है, आज मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं मौत की भैंस। यू डूडू पुडू, तू चुप हो जा। तू मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता है, मुझे पता है, इसलिए तो तूने मुझे कुछ भी नहीं बताया। मैं अगर कोई भी छोटी सी चीज भी खरीदती हूँ ना, तो तुझसे परमिशन लेती हूँ। पहले मैं तुझे दिखाता हूँ कि वो चीज तुझे पसंद है या नहीं, फिर ही मैं खरीदती हूँ। और तू मुझे बिना बताए कैप खरीद लिया, मुझे दिखाने का जरूरत भी नहीं समझा तू। दूदू फूदू, तू मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता, ये मैं समझ गई हूँ। अब मैं इस घर में नहीं रहूंगी, हरगिज नहीं रहूंगी। इतनी छोटी सी बात को लेकर इतना ज्यादा झगड़ा करना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं, अब चुप भी हो जा तू। नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तुम्हारे पास ये बात छोटी सी हो सकता है दूदू, लेकिन मेरे पास ये बात छोटी सी नहीं है। मैं तुम्हें जितना ज्यादा इम्पोर्टेंस देती हूँ, तुम्हें भी मुझे उतना ज्यादा ही इम्पोर्टेंस देना पड़ेगा। नहीं दूंगा रे मोटकी, नहीं दूंगा। क्या कर लेगी तू बता, क्या कर लेगी? कुछ भी नहीं, बस मैं तुम्हें जितना ज्यादा प्यार करती हूँ उतना ज्यादा प्यार नहीं करूँगी, क्योंकि तुम वो डिजर्व नहीं करते हो। तुम्हें इतना भी नहीं मालूम है कि छोटी छोटी बात पर ही बहुत ज्यादा प्यार छुपा होता है। ए मोटकी भैंस, कितना ज्यादा बकर बकर करती है, जा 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 जा, जा। तू डस्टबिन में ही जा मोटकी भैंस, तब तेरी मुंह बंद हो जाएगी, डस्टबिन में ही जा तू। जूजू, तुम मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते हो, तुमने मुझे डस्टबिन में, तुमने मुझे कैसे डस्टबिन में फेंक दिया? मैं तुमसे अब कभी बात नहीं करूंगी, साउटी मोस्टी मोस्टी बोल दूंगी मैं तुम्हें। अरे मेरी माँ, अब तो चुप भी हो जा। ठीक है ठीक है, मुझे गलतियों का एहसास हो गया है, अब मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। तुझे बिना बताए कुछ भी नहीं खरीदूंगा मैं, प्रॉमिस। नहीं, मुझे पता है तुम फिर से वही गलती करोगी। तुमने क्या गलती की हो इसका एहसास तो तुम नहीं कर पा रहे हो जोजो। हाँ हाँ बुबू, मैं समझ गया हूँ कि मैं अब से जो भी चीज खरीदूंगा तुम्हारे परमिशन लेकर तुम्हें दिखा कर ही खरीदूंगा। हाँ, छोटी छोटी चीज में बहुत ज्यादा प्यार छुपा होता है जोजू, काश तुम ये बात समझ सकते। हाँ हाँ रे माई सोना मोटी, अब तो मैं समझ गया हूँ ना, अब तुम चुप हो जाओ, इतना ज्यादा रोते नहीं है।